अस्सलाम वालेकुम भाई, उम्मीद करता हूँ कि सब भाई दोस्त खैरियत होंगे। मैं मोहम्मद इरशाद देरा गाजी खान से बात कर रहा हूँ। प्यारे भी आज आपके लिए 9 पट्ठे लेकर आए माशाल्लाह ज़बरदस्त। चीज़ें चेक कर लें, ज़बरदस्त माशाल्लाह। गुलाबी होंठ, गुलाबी कान माशाल्लाह ज़बरदस्त। ये चीज़ माशाल्लाह चेक कर लें, नायाब चीज़ माशाल्लाह। जिस भाई को भी चाहिए हमारा नंबर नीचे लिखा होगा माशाल्लाह। ये चेक कर लें, ज़बरदस्त माशाल्लाह। ये चेक कर लें माशाल्लाह, चीज़ चेक कर लें। ये देख लें माशाल्लाह ज़बरदस्त, एक से बढ़कर एक चीज़ है माशाल्लाह। ये चीज़ चेक कर लें। अभी जो है ना आपको अलग अलग से दिखा देते हैं माशाल्लाह से। माशाल्लाह ये चीज़ें हैं, चीज़ चेक कर लें ज़बरदस्त माशाल्लाह। माशाल्लाह ये नंबर 1 पे फीमेल आ रही है, ये चेक कर लें ज़बरदस्त। ये नंबर 1 पे फीमेल आ रही है, ये चेक कर लें माशाल्लाह। ये नंबर 2 पे फीमेल आ रही है, ये चेक कर लें ज़बरदस्त माशाल्लाह। ये नंबर 2 पे आ रही है भाई माशाल्लाह। ये नंबर 3 पे फीमेल आ रही है, चेक कर लें। ये नंबर 3 पे फीमेल आ रही है ज़बरदस्त माशाल्लाह। माशाल्लाह ये नंबर 4 पे फीमेल आ रही है, ये भी चेक कर लें। प्योर गुलाबी माशाल्लाह चीज़ें ज़बरदस्त। ये नंबर 4 पे आ रही है माशाल्लाह। ये नंबर 5 पे फीमेल आ रही है, ये चेक कर लें ज़बरदस्त माशाल्लाह चीज़ें। ये नंबर 5 पे आ रही है भाई। टोटल 9 नाग हैं प्यारे भाई माशाल्लाह। ये नंबर 6 पे फीमेल आ रही है, ये चेक कर लें ज़बरदस्त माशाल्लाह। ये नंबर 6 पे आ रही है भाई प्यारे भाई। ये नंबर 7 पे आ रही है प्यारे भाई माशाल्लाह। चीज़ चेक कर लें। जिस भाई को भी चाहिए पहले टोकन बयाना आप वीडियो कॉल पे देखें, फिर बयाना करवाएं प्यारे भाई। ये नंबर 7 पे आ रही है भाई माशाल्लाह। ये नंबर 8 पे फीमेल आ रही है, ये चेक कर लें ज़बरदस्त माशाल्लाह। ये नंबर 8 पे आ रही है भाई माशाल्लाह। ये नंबर 9 पे फीमेल आ रही है, चेक कर लें माशाल्लाह। इनकी एज जो है ना प्यारे भाई 6 महीने है, कन्फर्म 6 तो 5.5 महीने है। ये चेक कर लें। अभी जो ना आपको प्यारे भाई चला फिला कर भी दिखा देते हैं माशाल्लाह। ये चीज़ें चेक कर लें प्यारे भाई ज़बरदस्त माशाल्लाह। ये देख रहे हैं चीज़ ज़बरदस्त माशाल्लाह। जिस भाई को भी चाहिए हमारे से रब्ता करें, इंशाल्लाह आपको मिल जाएगी। ये चीज़ें चेक कर लें ज़बरदस्त। ये चेक कर लें माशाल्लाह ज़बरदस्त माशाल्लाह माशाल्लाह। इनमें टोटल 9 नाग हैं प्यारे भाई, पट्ठे हैं। ये चेक कर लें।